हमारे गांव का नज़ारा बहुत बढ़िया है, देखने लायक। मतलब देखने लायक। हाँ वीडियो चालू यूट्यूब कन चालू है। मतलब वो केड़ा था एकदम खतरनाक है है तो पानी पड़े तो बिल्कुल दूध का दही जा रही है है अटम फोटो आज मुझे रुक जा आने दे। सेल्फी आ रही ले ले देख उतारे 2 मिनट की सेल्फी कई उतारे देख लो ना बाबा 2 मिनट दाड़ गांव रहते हो। अरे कोई जाम को नहीं अरे गांव में तू 2 मिनट देख लो नहीं एडम नजारा वाले से ये बाहर